हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं रियासत चौधरी आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं मैथ का फर्स्ट सेशन। और मैथ के फर्स्ट सेशन में जो हम डिस्कस करेंगे, मैथ की बिल्कुल बेसिक कैलकुलेशन, बिल्कुल बेसिक थ्योरी सीखेंगे। आज हम बेसिक थ्योरी को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे क्योंकि हमारा छोटा ही सेशन रहेगा, 20 से 25 मिनट का। और मैं जो ये सेशन लेके आया हूँ, जो आपका ये कोर्स लेके आया हूँ, वो 25 से 30 वीडियोस का लेके आया हूँ। यानी कि 25 से 30 वीडियोस में जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ, वो कुछ ऐसी चीजें जिसमें जो बेसिक कैलकुलेशन में कॉमन रहती है, जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं। ये सेशन जो सिर्फ उन बच्चों के लिए रहेगा जो जिनको बेसिक कैलकुलेशन में प्रॉब्लम है, जिनको आता है उनके लिए ये नहीं है। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए है जिनको मैथ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम रहती है, फ्रैक्शन को कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम रहती है, डेसिमल नंबर को कैलकुलेट करने में प्रॉब्लम रहती है, और जैसे इंटीजर्स को प्रॉब्लम करने में रहती है। मतलब इंटीजर को कैसे कैलकुलेट करें, कैसे इनका सम करें, कैसे इनका डिफरेंस निकालें, मतलब उनका योग अंतर, सारी कुछ हम बहुत डिटेल में सीखेंगे। लेकिन उससे पहले हम कुछ बेसिक थ्योरी जो हमें आनी ही चाहिए, हर एक स्टूडेंट को आनी चाहिए, चाहे वो मैथ का हो या ना हो। लेकिन आज की जो सेशन है वो सभी के लिए है। तो प्लीज आज एक एक सेशन करके, आज के सेशन करके आप हर एक सेशन का नोट्स बनाते चलें, क्योंकि ये जो 20 से 25 सेशन होने वाले हैं, ये बहुत सारा काम आने वाले हैं, क्योंकि इन्हीं 20 से 25 सेशन से ही आपका पूरा मैथ बनने वाला है। तो हम जो स्टार्ट करेंगे, आज स्टार्ट करेंगे नेचुरल नंबर से। यानी कि सबसे पहले हम नेचुरल नंबर स्टार्ट करके फिर उसके बाद होल नंबर, इंटीजर्स, इनको कैलकुलेट करने के बाद जो नेक्स्ट लेक्चर्स रहेंगे उसमें हम बेसिक कैलकुलेशन सीखेंगे मैथ की। मतलब कहां पर जीरो से मल्टीप्लाई करनी चाहिए, कहां पर जीरो से डिवाइड करने पर क्या हो जाता है, कहां पर नॉट डिफाइन हो जाता है, कहां पर डिफाइन नहीं होता है, कहां पर एग्जिस्ट करता है ये नंबर, कहां पर नहीं करता। ये बहुत सारी चीजें हैं मैथ में, जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं, जो बेसिक थ्योरी आनी ही चाहिए, जिसकी वजह से मैथ में आपकी कैलकुलेशन में प्रॉब्लम रहती है, वो सारी हम क्लियर कर लेंगे। तो प्लीज हर एक सेशन को विद नोट्स सीखिए, मतलब नोट्स बनाते हुए चलिए। बाकी मैं यहाँ पे सिखाऊंगा है कि अगर हम सारी चीजों के नोट्स बनाते चलेंगे तो मुझे नहीं लगता मैथ में कभी प्रॉब्लम आएगी। ये 20 से 25 सेशन देखने के बाद देखते हैं हम पहला हमारा स्टार्ट होता है। हम जो स्टार्ट करने वाले हैं तो नेचुरल नंबर से स्टार्ट करने वाले हैं। तो नेचुरल नंबर क्या होते हैं, सबसे पहले तो हमें यही समझ में आनी चाहिए, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्राकृतिक संख्याएं। तो बड़ा आसान है ये। प्राकृतिक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं, जैसे हम नेचुरली काउंटिंग करना स्टार्ट करें, तो अगर मैं आपसे कहूंगा कि भी चलो काउंट करना स्टार्ट करो, किसी को गिनना स्टार्ट करो, तो नेचुरली आप जो गिनना स्टार्ट करोगे कहां से करोगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस तरीके से आप काउंटिंग करना स्टार्ट करोगे। अदरवाइज आप ऐसे तो नहीं करोगे ना 0 1 2 3 4 5 6, क्योंकि जीरो का मतलब यार हम जीरो से कोई नहीं काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, या कोई ऐसे तो काउंटिंग स्टार्ट नहीं करते 1 1.5 1.2.5, नो। सिर्फ हम कंप्लीटली नंबर लेते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, कहां तक, इनफिनाइट तक काउंट कर सकते हैं। तो ये सारे जो नंबर हो गए हमारे, वो नेचुरल नंबर हो गए, लाइक 1 2 3 4 5 6, कहां तक ये, इनफिनाइट। मतलब आप कहीं तक नहीं काउंट कर सकते हैं, बट कंप्लीटली नंबर। सेकंड जो पढ़ेंगे हम, क्योंकि ये जो मैं पढ़ाने वाला हूँ ये बेसिक थ्योरी है, ये तो शुरुआत में आनी चाहिए भाई, क्योंकि इनमें क्या जब आप क्वेश्चन सोल्व करेंगे ना, तो हर जगह इस इन वर्ड्स का, इन शब्दों का इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे किया जाएगा कि शुरुआत के 50 प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालिए, सम निकालिए, तो वहां पर इनकी जरूरत रहेगी। इसीलिए बेसिक कैलकुलेशन है, बेसिक टर्म है, ये सब समझ में आनी चाहिए ना। तो दूसरा होगा हमारा होल नंबर। जो होल नंबर होते हैं इनको बोलते हैं पूर्ण संख्याएं। यानी कि पूर्ण संख्याएं वो संख्याएं होंगी जिसमें जीरो और शामिल हो जाएगा, मतलब कुछ फर्क नहीं। नेचुरल में जीरो और शामिल हो गया, 1 2 3 4 5 6, ऐसे ही इनफिनाइट तक। मतलब इसको मैं ये भी कह सकता हूँ जीरो प्लस नेचुरल, मतलब नेचुरल में जीरो शामिल हो गया। और इनको रिप्रेजेंट करना मैं बताता हूँ, इसको एन से करते हैं, इसको जो होल को करते हैं डब्ल्यू से कर सकते हैं। आगे देखते हैं हम, उसके बाद आगे बढ़ेंगे इंटीजर्स, जो हमारे बहुत ज्यादा जरूरी है, कैलकुलेशन बहुत काम आएगी, इसको हिंदी में बोलते हैं पूर्णांक। ओके, तो इसमें क्या है, इसमें जो शामिल होंगे मतलब जीरो के साथ साथ में प्लस माइनस का 1, प्लस माइनस का 2, प्लस माइनस का 3, प्लस माइनस का 4, प्लस माइनस का 5, और कहां तक, यहाँ इनफिनाइट तक, प्लस माइनस इनफिनाइट तक। यानी इसमें जो जीरो होगा, इसमें हमारे जो नंबर होंगे पॉजिटिव और नेगेटिव सारे ही नंबर होंगे। लेकिन ऐसा नहीं 1.5 2.5 3.5, नो नो, सिर्फ 1 2 3 4 5, यानी कि माइनस के 1 माइनस के 2 माइनस के 3, यानी कि जो हमारी रियल लाइन होती है इसको जो बोलते हैं, इस रियल लाइन में सिर्फ वो नंबर शामिल होंगे जो कंप्लीट 1 होंगे, 2 होंगे, 3 होंगे, मतलब जो पॉजिटिव साइड में चलेंगे और जो नेगेटिव साइड में चलेंगे, कुछ ऐसा कह सकते हैं।
-1 से स्टार्ट करेंगे, -2 से, -3 से और कहाँ तक -infinity। तो ये सारे नंबर हम इसमें कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आगे देखेंगे इसके बाद जो अच्छा इसमें जीरो है, जीरो इज शामिल, ये तो पॉजिटिव नंबर हो गए, ये ये कोई नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, लेकिन जो जीरो है आपका ये ना ही तो पॉजिटिव है और ना ही नेगेटिव है, ये न्यूट्रल है। ठीक है, तो इसको पॉजिटिव या नेगेटिव में काउंट नहीं करते, ये अकेला अपने आप में न्यूट्रल है। तो यहाँ से अगला देखेंगे, फिर उसके बाद पढ़ेंगे हम इंटीजर्स के बाद में रेशनल नंबर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं मैथ में, मतलब परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं कौन सी होती हैं? इसकी अगर डेफिनेशन की बात करें तो ऐसी संख्याएं जो p by q की फॉर्म में लिखी जाती हैं, मतलब p by q की फॉर्म में किस तरीके से कि फ्रैक्शनल फॉर्म में होती है, मतलब एक उसमें आपका न्यूमरेटर होता है, एक डिनोमिनेटर होता है, मतलब एक हिंदी में बोले तो एक हर होता है और एक अंश होता है। ये हर और अंश जो मिलकर बनता है वो हमारा रेशनल नंबर होते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए 3/5 ये हमारा रेशनल नंबर है, 5/6 ये हमारा रेशनल नंबर है, 1/2 ये हमारा रेशनल नंबर है। तो ऑल नंबर्स दे हैव न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, तो वो सारे नंबर जिनके पास न्यूमरेटर होता है, डिनोमिनेटर होता है, वो सारे क्या होते हैं? हमारे रेशनल नंबर होते हैं। अभी इसमें जो हमारे कुछ डेसिमल नंबर भी शामिल होते हैं, ऐसे नंबर जैसे 1.5 लिखा, तो इसका क्या मतलब है कि हम पॉइंट उठाएंगे और नीचे 10 लगा देंगे, तो ये हो जाएगा 1/2, ये भी हमारा क्या था, यानी कि मैं कह सकता हूँ 0.5 ये हमारा रेशनल नंबर है। या इससे भी अगर हम बात करें 5 भी हमारा रेशनल नंबर होगा, लेकिन कंडीशन उसकी क्या है? p by q की फॉर्म में होना ही चाहिए। लेकिन एक कंडीशन और इसमें अप्लाई करते हैं हम, p by q की फॉर्म के साथ साथ इसमें एक कंडीशन ये होगी कि q नॉट इक्वल टू 0, यानी कि q कभी भी 0 नहीं होना चाहिए। नीचे वाला यानी कि डिनोमिनेटर जो हमारा हर है वो 0 नहीं होना चाहिए। अगर हर 0 हो जाता है तो हमारा नंबर क्या हो जाता है? नॉट डिफाइंड, मतलब एग्जिस्ट नहीं करता, जिसकी कोई डेफिनेशन नहीं होगी। लाइक अभी यहाँ अगर ये नंबर ले हुए हैं 5, तो ये हमारा रेशनल होगा, तो इसके डिवाइड में 1 लगा सकता हूँ। ठीक है, अगर मैंने इसके डिवाइड में 1 लगा दिया तो ये p by q की फॉर्म में गया, ये p का काम करेगा, ये q का काम करेगा। लेकिन अगर मैंने क्या किया यहाँ से 5/0, तो ये p by q की फॉर्म में, इसमें जो कंडीशन है वो ये है कि q नॉट इक्वल टू 0, यानी कि q 0 नहीं होना चाहिए। p by q की फॉर्म में तो हो, लेकिन q 0 नहीं होना चाहिए। अगर q 0 हो जाता है तो वो ये फिर नंबर नॉट डिफाइंड हो जाता है, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं होती, ये एग्जिस्ट नहीं करता। तो सो इसलिए क्या कर सकते हैं हम, इसको कह सकते हैं कि ये रेशनल नंबर नहीं है। अगर 0 को लो में तो क्या 0 रेशनल नंबर होगा? यस ऑफ कोर्स 0 भी रेशनल नंबर है, क्योंकि उसकी जो कंडीशन है वो ये है कि q 0 नहीं होना चाहिए, q 0 हो चलेगा, तो इसके डिवाइड में 1 लगा दूंगा तब भी 0 ही रहेगा। तो ये p by q की फॉर्म में बन गया, 1 जो करेगा q का काम करेगा, 0 जो करेगा वो p का काम करेगा। तो इसलिए तो मुझे उम्मीद है कि जो रेशनल नंबर होते हैं वो कुछ हद तक आपको समझ में आने होंगे। अभी जैसे जैसे हम इसको आगे पढ़ेंगे रेशनल नंबर को और आगे और तरीकों से डिस्कस भी करेंगे, लेकिन अभी के लिए इतना ही काफी है। बस इतना समझना है कि रेशनल नंबर की जो डेफिनेशन है वो ये है कि एक नंबर जो p by q की फॉर्म में है या बनाया जा सकता है वो आपका रेशनल नंबर जुड़ा है, लेकिन उसमें q 0 नहीं होना चाहिए। अगर q 0 हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि वो नंबर नॉट डिफाइन हो जाता है। अगर दूसरे नंबर को नॉट डिफाइन का मतलब है कि इसकी कोई डेफिनेशन है नहीं या डेफिनेशन नहीं है, तो फिर मैं ये भी नहीं कह सकता कि वो रेशनल की कैटेगरी में आएगा। यू अंडरस्टैंड? देखो अगर किसी नंबर की कोई डेफिनेशन ही नहीं है तो वो रेशनल क्या किसी भी नंबर की कैटेगरी में होगा ही नहीं। तो इसीलिए अगर किसी भी नंबर को हम 0 से डिवाइड कर देते हैं तो वो नॉट डिफाइन हो जाता है। गेटिंग माय पॉइंट? यहाँ से देखो आप किसी भी नंबर को x को y को z को किसी भी नंबर को अगर क्या कर देते हो 0 से डिवाइड कर देते हो तो ये हो जाता है नॉट डिफाइन, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं होती। तो ऐसे नंबर को जो नॉट डिफाइन हो जाता है उनको किसी भी नंबर की कैटेगरी में हम नहीं रख सकते। दैट्स द पॉइंट। ओके, तो अभी रेशनल नंबर क्या होते हैं, क्लियर बात ये है कि आपका कोई भी ये सारे रेशनल नंबर होंगे क्योंकि इनके नीचे 1 लगा सकते हैं, ये सारे रेशनल नंबर होंगे, ये सारे रेशनल नंबर होंगे, है ना। लेकिन वो रेशनल नंबर नहीं हो सकते जिनके डिवाइड में हम 0 लगा दें। ठीक है, तो अभी तक के लिए हम इतना ही समझेंगे, बाकी आगे देखते हैं हम कौन कौन सी चीजों को हम समझते चलेंगे, क्योंकि रेशनल नंबर सिर्फ इतना ही टॉपिक नहीं है। अगर आप कंपटीशन की नजर से देखोगे तो रेशनल नंबर बहुत वाइड टॉपिक है, बहुत आगे तक हमें समझना पड़ेगा, लेकिन अभी नहीं, अभी आपके लिए ज्यादा हो जाएगा। अभी आपने सिर्फ इतना समझना है कि रेशनल नंबर होता है p by q की फॉर्म में, मतलब एक हर होता है एक अंश होता है, मतलब एक डिनोमिनेटर एक न्यूमरेटर, मतलब फ्रैक्शन की फॉर्म में, गिनती की फॉर्म में, ठीक है, जिसको बनाया जा सकता है। यानी कि अगर 3 है
तो 3 को भी मैं फ्रैक्शन फॉर्म में बना सकता हूँ, क्योंकि 3 को मैंने 1 से डिवाइड किया तो इसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ा, ये डिवाइडर की फॉर्म में बन गया, फ्रैक्शन की फॉर्म में बन गया, तो ये रेशनल नंबर हो गया। बस इतनी सी बातें समझनी है, ये सिर्फ बेसिक है, अभी इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन अभी नहीं, आगे देखेंगे। तो अभी इसको मैं साफ कर देता हूँ फिलहाल, ठीक है। हमारे पास यही रेशनल नंबर है। अब आगे हम देखेंगे कि हमारे इर्रेशनल नंबर कौन से होते हैं। इर्रेशनल नंबर बिल्कुल ऐसे होंगे, बस उसमें कंडीशन क्या होगी, इर्रेशनल मतलब अपरिमेय। अपरिमेय संख्याएं कौन सी होंगी, जिनको p by q की फॉर्म में p by q की फॉर्म में नहीं बनाया जा सकता। ऐसे नंबर जिनको p by q की फॉर्म में नहीं बनाया जा सकता वो इरेशनल नंबर होंगे। जैसे एग्जांपल के लिए पाई, पाई क्या है मेरे पास, इरेशनल नंबर है, क्योंकि इसकी जो वैल्यू होती है वो कुछ ऐसी होती है कि उसको p by q की फॉर्म में हम नहीं बना सकते। लाइक कोई भी ऐसा नंबर जिसका हम स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते, 3 हो गया, √5 हो गया, √6 हो गया, ये सारे हमारे इरेशनल नंबर होंगे, इनको p by q की फॉर्म में हम नहीं कन्वर्ट कर सकते। तो p by q की फॉर्म में जिनको नंबर को कन्वर्ट नहीं किया जा सकता वो सारे इरेशनल नंबर होंगे। तो उसके एग्जांपल के लिए हमारे पास 5 हो गया, √3 हो गया, 5 हो गया, √6 हो गया। क्या √4 इरेशनल होगा? तो क्यों? क्योंकि इसका रूट निकाल सकते हैं, 1 2 निकल के आएगा और 2 के नीचे 1 लगा सकते हैं, जो हमारा p by q की फॉर्म में बच जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा रेशनल नंबर। तो ये बात समझ में आनी चाहिए कि जिस नंबर को रूट के बाहर नहीं निकाल सकते, जिस नंबर को हम p by q की फॉर्म में नहीं बना सकते, वो हमारे सारे इरेशनल नंबर होंगे। तो इतनी बात हमें समझ में आनी ही चाहिए। अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो लास्ट टॉपिक है आज का, सिर्फ आज के टॉपिक में इतना ही रखेंगे कि छोटा भी रखेंगे, क्योंकि पहला सेशन है। नेक्स्ट टाइम हम थोड़ा सा लेंथी लेंगे, क्योंकि अभी जैसे मैं डेसिमल बनाने लग गया तो वो इतना वाइड टॉपिक है कि बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि फर्स्ट लेक्चर ज्यादा लंबा हो, तो सिर्फ ये मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आज से हमारे लेक्चर स्टार्ट है, सिर्फ वो लेक्चर जो बेसिक पढ़ेंगे। लेकिन आपको एक टॉपिक और बता देता हूँ, रियल नंबर। रियल नंबर क्या होते हैं वो भी समझ लेते हैं। रियल रियल होते हैं वास्तविक संख्याएं। वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं? ऑल नंबर्स आर रियल नंबर्स। अभी समझाऊंगा मैं क्या मतलब है। विदाउट कॉम्प्लेक्स, विदाउट इमेजिनरी बोल सकती है इसको नंबर। ये सारी चीजें हम कल के लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि इमेजिनरी नंबर क्या है, कि सारे नंबर ही हमारे रियल नंबर हैं, किसको छोड़ के, इमेजिनरी नंबर को छोड़ के। तो पहले ये पता होना चाहिए कि इमेजिनरी नंबर क्या है, तो वो सारी चीजें हम कल के लेक्चर में बिल्कुल क्लियर कर लेंगे। लेकिन आज मैं आपको सिर्फ इतना बताता हूँ, रियल नंबर वो सारे हो गए जो डेसिमल पॉइंट में भी हो, रेशनल भी हो, इरेशनल भी हो, इंटीजर्स भी हो, ये सारे नंबर जो होते हैं हमारे रियल नंबर होते हैं। मतलब आप जो भी नंबर कैलकुलेट कर सकते हो, जो भी नंबर आप छोड़ सकते हो, जो भी नंबर आप प्रैक्टिकली लाइफ में यूज कर सकते हो, वो सारे के सारे रियल नंबर होते हैं। आप कुछ भी सोचे, कुछ भी बोले, कुछ भी रेशनल हो, इरेशनल हो, इंटीजर हो, सारे रियल नंबर होंगे। तो रियल नंबर थोड़ा सा और ज्यादा डिस्कस करेंगे, और फिर उसके बाद इमेजिनरी नंबर, डेसिमल नंबर, ये कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होते हैं, ये सारी चीजें हम क्लियर करने के बाद फिर उसके बाद देखेंगे हम कि हम बाकी नंबर्स की कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बेस्ट ऑफ